वेलकम टू माय चैनल माय कार ऑटो इंजीनियरिंग। फ्रेंड्स, आज ये व्हील रिम में क्रैक है कि नहीं, इसको हम चेक करने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखो, इसको हम जूम करके आपको दिखाते हैं। एक्चुअली ये जगह में हमको डाउट जा रहा है, यहाँ पे क्रैक है, लेकिन सही में क्रैक है कि पेंट का कुछ स्क्रैचेस मार्क आ गया है, उसको हम चेक करने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो पहले इसको थोड़ा पेंट को हम स्क्रैप कर लेते हैं। आपको इसी तरह से अगर उस जगह में पेंट है तो उसको स्क्रैप कर लेना है। उसके बाद क्लीनर से आपको थोड़ा सा कॉटन से क्लीन कर लेना है अच्छी तरह से। उसके बाद हम यूज़ करेंगे ये वाला पेनिट्रेंट। आपको सिंपली जहाँ पे लगता है कि क्रैक मार्क है वहाँ पे थोड़ा सा इसी तरह से अप्लाई कर देना है। उसके बाद आपको फ्रेंड्स मिनिमम 30 to 40 सेकेंड्स तक वेट करना है। उसके बाद आपको फ्रेंड्स ये क्लीनर हमने यूज़ किया है, आप देख सकते हो। उसके बाद 30 to 40 सेकेंड के बाद आपको अच्छे से एक कॉटन लेकर के इसको क्लीन कर लेना है। आप देख सकते हो इसी तरह से। उसके बाद फाइनली हमको ये डेवलपर अप्लाई करना है। आप देखेंगे इसको अप्लाई करने के बाद तुरंत ही आपको पता चल जाएगा एक्चुअली क्रैकनेस इसमें है कि नहीं। तो फ्रेंड्स, आप देखते रहिए। दस से 15 सेकंड के बाद आपको इंस्टेंटली पता चल जाएगा क्रैकनेस कहाँ से है। ये देखो फ्रेंड्स, आपको एकदम क्लियरली दिखेगा क्रैक कहाँ से है। आपको मैं जूम करके दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, आपको अगर कोई भी जगह में इसी तरह के क्रैकनेस चेक करना है, या तो कोई जगह में विजुअली क्लियर दिख नहीं रहा है कि क्रैक है कि नहीं, कोई भी डाउट है, तो आप इस तरह से चेक कर सकते हो। चलिए, मैंने क्या प्रोडक्ट यूज़ किया आपको दिखाता हूँ उसके बारे में। ये प्रोडक्ट हमने यूज़ किया है फ्रेंड्स। ये पहले मेरे पास एमआरई पेपर नहीं था पेंट को स्क्रैप करने के लिए, तो मैंने इसको यूज़ किया। आप कोई भी एमआरई पेपर से भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद मैंने ये क्लीनर यूज़ किया, आप देख सकते हो। और ये डेवलपर हमने यूज़ किया। और ये पेनिट्रेंट हमने यूज़ किया। तो आपको भी अगर चेक करना हो तो आप ऐसे ही कर सकते हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।